الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين صدق الله العظيم. میرے محترم بھائیوں اور دوستو، قرآن کریم کی ان سورتوں کی تفسیر کا سلسلہ چل رہا ہے. تیسویں پارے کی وہ صورتیں جو عام طور پہ مسلمانوں کو یاد ہوتی ہیں اور جو اکثر نمازوں میں پڑھی جاتی ہیں، ان صورتوں کی تفسیر پہلے بیان ہوئی. پھر بزرگوں سے مشورہ کر کے یہ باتیں ہوئی کہ کچھ ایسی صورتیں جو بہت سارے لوگ پڑھتے ہیں، جو لوگوں کی زبان پر ہے، جیسے سورہ بقرہ ہے، سورہ رحمان ہے، سورہ یاسین ہے، سورہ واقعہ ہے، سورہ دخان ہے، اسی طرح سورہ یوسف بھی، تو ان صورتوں کی کچھ نہ کچھ تفسیر بیان ہوتی رہے تاکہ اس کے اندر کے جو مضامین ہیں وہ کچھ نہ کچھ سامنے آتے رہے. تو اس سلسلے میں پہلے سورہ یوسف کا میں نے انتخاب کیا ہے کہ سورہ یوسف پر کچھ باتیں بتلا دی جاوے. سورہ یوسف یہ 12ویں پارے میں ہیں اور 12ویں پارے کے پونے سے پہلے شروع ہوتی ہے. اس کے اندر 12 رکوع ہے. یہ ایک ایسی سورت ہے کہ جس سورت میں ایک مکمل واقعہ بیان کیا گیا ہے حضرت یوسف علیہ السلام کا. ایسا واقعہ کسی اور کا بیان نہیں کیا گیا، اتنا بالتفصیل، اتنا ڈیٹیل کے ساتھ. کسی اور نبی کا واقعہ ایسا بیان نہیں کیا گیا کہ اس کی پیدائش سے لے کر اس کی موت تک. اتنا تفصیلی واقعہ قرآن کریم میں کسی اور کا بیان نہیں کیا گیا. دوسرے جتنے نبیوں کے واقعات تھے وہ کچھ حصہ پہلے پارے میں، کچھ دوسرے میں، کچھ پھلاں پارے میں، کچھ پھلاں پارے میں، اسے الگ الگ بیان کر دیا گیا ہے موقع کی مناسبت سے. یہ ایک ایسا واقعہ ہے کہ جس کو پوری صورت میں بچپن سے لے کر ان کی موت تک کا واقعہ بیان کر دیا. یہ صورت کی خصوصیت ہے. ہاں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے فضائل بھی بیان فرمائے، روایتوں میں ہیں، چاہے وہ سند کے لحاظ سے کچھ کمزور ہیں، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو سورہ یوسف کی تلاوت کرے اور اس کے پیغامات پر عمل کرے اللہ اس کو غم سے نجات دے دے گا. اور بعض روایت میں ہے جس کے اوپر ایسا حال آئے جو ٹلتا نہ ہو، سورہ یوسف کی تلاوت کی برکت سے اللہ تعالیٰ اس کو ان پریشانی سے نجات دے دے گا. تو بڑی جامع صورت ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اس کے بارے میں کہا احسن القصص، کہ ہم بہترین قصہ آپ کو سنا رہے ہیں، بہترین واقعہ آپ کو بیان کر رہے ہیں. اس سورت کا شان نزول کیا ہے، یعنی یہ سورت کب نازل ہوئی؟ علماء فرماتے ہیں کہ سورہ یوسف میں جو یوسف علیہ السلام کا جو تذکرہ ہے، یوسف حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پر پوتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جس نبی کا پر ماننے والے اور جس نبی کے سب سے زیادہ ماننے والے جو لوگ ہیں وہ حضرت ابراہیم کے ہیں، اور ہر ایک اپنی کڑی ابراہیم علیہ السلام تک ملاتا ہے. یہاں تک کہ مسلمان بھی کہتے ہیں کہ ہم ملت ابراہیم پر ہے، نصارہ بھی کہتے ہیں کہ ہمارے باپ دادا ابراہیم، یہود بھی کہتے ہیں ہمارے باپ دادا ابراہیم، یہاں تک کہ مکہ کے مشرکین حضرت ابراہیم کو مانتے تھے. تو اللہ کے یہاں بھی جو مقام اور مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جو ہے وہ حضرت ابراہیم کا ہے. بڑے جلیل قدر نبی، ان کے واقعات ہم سنتے رہتے ہیں. ان کے بیٹے ہیں حضرت اسحاق، ان کے بیٹے ہیں حضرت یعقوب، اور ان کے بیٹے ہیں حضرت یوسف. تو یوسف علیہ السلام کے بارے میں حدیث میں آتا ہے ان کو یہ فضیلت حاصل ہے کہ کریم ابن کریم ابن کریم ابن کریم،
कि बुज़ुर्गों तक नबूवत का इनका सिलसिला पुश्तों तक का है, ख़ानदानी नबी है। ख़ानदानी हम ये लोग हैं, हम ख़ानदानी हैं, ख़ानदानी मालदार है, ख़ानदानी फलाना है, ये ख़ानदानी नबी है कि इनके पुश्तों में नबी आ रहे हैं। और उसके बाद भी नीचे भी देखा जावे तो लगातार बनी इसराइल में 4000 के करीब नबी आए। तो जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ़ लाए और आपने अपनी नबूवत का ऐलान फरमाया, तो यहूदियों को पता चला कि भाई नबी आखिर उस जमा वो बनु इस्माइल में आए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दो बेटे थे, इस्माइल और इसहाक। सारे नबियों का सिलसिला अभी तक जो चल रहा था हज़रत इसहाक से, इस्माइल के बाद कोई नबी नहीं आया। तो यहूदियों को ये था कि आखिर नबी आखिर उस जमा भी हमारे ही में आएंगे, हमारे ख़ानदान में, लेकिन अल्लाह को कुछ और मंजूर था। तो इन्होंने मक्का वालों से, मक्का के मुशरिकीन से पूछता शुरू कर दिया, वो क्या करते हैं, क्या बातें बतलाते हैं, ये सारी, क्योंकि वो भी साहिब इल्म थे, यहूदी में भी बड़े बड़े उलमा थे, पूछताछ। और कुछ सवालात भेजते रहते थे कि जो नबी होने का दावा करते हैं उनसे ये पूछो, उनसे ये पूछो, अगर वो सच सच बतला दे तो वो खामोश हो जाते, लेकिन वो ऐसी कुछ गलत बात बतला दे तो वो यूँ उनको प्रोपेगेंडा करने का मौका मिल जावे, फितना फैलाने का मौका मिल जाए। तो उन्होंने मक्का के मुशरिकीन से तीन सवालात पूछवाए कि तुम वो नबी को जाकर तीन सवाल पूछो और उनको कहो कि इसके जवाब दे हमें। यहूदियों ने पूछवाए, पहला पूछवाया कि ज़ुल्करनैन इसके अंदर कौन थे, दूसरा पूछा रूह क्या है, तीसरा पूछा यूसुफ अलैहिस्सलाम का वाकिया बतलाइए। यहूदियों को यह था कि इनके पास इसके जवाब नहीं होंगे, लेकिन अल्लाह ने ज़ुल्करनैन का वाकिया भी बयान कर दिया सूरह कहफ में, रूह की हकीकत भी बतला दी, और यूसुफ अलैहिस्सलाम का ऐसा तफसीली वाकिया बयान किया कि यहूद हैरान रह गए कि ये ऐसा वाकिया की खबर तो उनको भी नहीं थी, इतनी डिटेल में यूसुफ अलैहिस्सलाम के वाकिया की खबर इनको भी नहीं थी, ऐसा डिटेल में बतला दिया, हैरान रह गए, जवाब ही नहीं था कुछ। अल्लाह ने ये सूरत नाजिल फरमा दी कि देखो यूसुफ अलैहिस्सलाम का वाकिया ये है। तो खैर, इस वाकिए में इतने सबक है कि उलमा ने हज़ारों सबक बयान किए हैं। इस वाकिए में अल्लाह की रुबूबियत, अल्लाह की कुदरत की निशानियाँ, और बादशाहत कैसे चलानी, नबियों के वाकियात, नेकोकारों की सिफत, हासिदीन कैसे तुम पर हसद करते हैं, और अगर कोई आदमी को यानी माल कमाना है तो उसके बारे में उसकी पूरी तफसीलात है, किसी को हुकूमत चलानी है तो उसकी तफसीलात है, खुदा ना खास्ता कोई जालिम हुकूमत जुल्म कर रही है तो उसमें इसकी तफसीलात है, कोई किसी पर बोहतान लगा रहा है तो उसमें इसकी तफसीलात, यानी इसमें इतने ढेर सारे वाकियात एक ही वाकिए में भर दिए हैं कि इंसानों के लिए इसमें बड़ा सबक है। सूरह यूसुफ इतनी जामे सूरत है, वो इंशाल्लाह हम एक एक आयत करके कुछ ना कुछ इस सिलसिले में क्या क्या सबक हमको मिलते हैं वो हम सुनेंगे। खैर, पहली इस सूरत की आयत है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अलिफ लाम मीम। अलिफ लाम और मीम, ये बहुत सारी सूरतों के शुरू में ये आता है, अलिफ लाम और मीम। जैसे हम सूरह बकरा के शुरू में पढ़ते हैं, बहुत सारी सूरतों के शुरू में आता है हामीम, बहुत सारी सूरतों के शुरू में आता है नून, यासीन, अलिफ लाम रा, अलिफ लाम मीम, ये सारी काफ हा या आइन सौद, ये क्या है, इसका मतलब क्या? उलमा फरमाते हैं कि इस इन हरूफ को कहते हैं, इन अल्फ़ाबेट्स को कहते हैं कि ये हरूफ मुकत्तात है, यानी ऐसे हरूफ मुकत्तात के अरबी में माना होते हैं टुकड़े टुकड़े से पढ़ना, यानी इन हरूफ को एक साथ नहीं पढ़ा जाएगा, अलम नहीं पढ़ा जाएगा, बल्कि इन हरूफ को एक एक करके पढ़ा जाएगा, अलिफ लम रा एक एक करके, अलरा नहीं पढ़ा जाएगा, समझे मेरी बात? इसलिए इन हरूफ को कहा जाता है मुकत्तात। अब देखो, अभी तक जो तफसीर बयान हुई ने वो थोड़ा बयान के तर्ज पर मैंने बतलाई थी, अब थोड़ा तफसीरी तर्ज के मुताबिक मैं बयान करने की कोशिश करता हूँ कि एक एक कुरान करीम का एक एक हर्फ और एक एक लफ्ज़ पर हम कुछ ना कुछ बातें बयान करते चले, ताकि एक तफसीर का भी मज़ा आवे। तो अलिफ लाम रा, इसको हरूफ मुकत्तात कहते हैं,
इसको मिलाकर नहीं पढ़ा जाएगा। मुकत्तात के माना मैंने बताया कि टुकड़े टुकड़े पढ़े जाने वाला हर्फ, अलिफ अलग पढ़ा जाएगा, लाम अलग पढ़ा जाएगा, रा, इसलिए उसको हरूफ मुकत्तात कहा जाता है। इसका माना क्या, मुफस्सिरीन का एक तबका यूँ कहता है कि इसका माना है अल्लाहु आलमु बिमुरादिही, इसकी मुराद, इसका मतलब अल्लाह ही जानता है, किसी को कुछ खबर नहीं है। बाज़ हज़रात फरमाते हैं कि अलिफ लाम मीम और इस तरह अलिफ लाम रा काफ हा या आइन साद, इसका मतलब यह है कि ये अल्लाह और उसके नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अल्लाह के महबूब है उनके दरमियान कुछ राज की बातें हैं। क्या बातें हैं, कुछ राज, जैसे एक मोहब्बत करने वाला जिससे मोहब्बत करता है तो कुछ बातें ऐसी करता है जो राज की होती है, और कुछ इशारों में कह देता है सामने वाला समझ जाता है, इशारों में कह दिया। जिसका जिसके साथ, जिसको हम यूँ कहते हैं, जिसके जिसके साथ बॉन्ड अच्छे होते हैं ना, तो वो इशारों इशारों में बातें समझ जाता है कि कहना क्या चाह रहा है। ऐसे ही अल्लाह ताला ने कुछ बातें ऐसी अपने महबूब को बतलाई कि जो बस इशारों इशारों में बतला दिया, बात ख़त्म हो गई। ये अल्लाह और उसके रसूल के दरमियान की कुछ राज की बातें हैं, जिस पर इंसानों को, हमारे जैसों को मुत्तले होने की ज़रूरत भी नहीं है। ये अल्लाह और उसके रसूल की आपस की बातें हैं, वो बात कर दी, बस बात ख़त्म। हमारा काम ये है कि यूँ कहा गया कि तुम इस, जब इस तरह का लफ्ज़ तुम्हारे सामने आए तो तुम यूँ कहो अल्लाहु आलमु बिमुरादी, इसका मतलब और इसकी मुराद अल्लाह ही जानता है, इसका मतलब और इसकी मुराद अल्लाह ही जानता है। तो ये अलिफ ला मुरा, तिलका आयातुल किताबिल मुबीन, तिलका आयातुल किताब, ये इस किताब की आयतें हैं। अल्लाह ताला ने कुरान करीम को किताब भी कहा, कुरान भी कहा, अज़ीज़ भी कहा, तंजील भी कहा, अलग अलग फुरक़ान भी कहा, हकीम भी कहा। कुरान के अलग अलग माना और कुरान के अलग अलग नाम कुरान ही में आए हैं, और कुरान का एक माना किताब भी है कि ये अल्लाह की किताब है, ये किताब है, ये एक ऐसी किताब है कि जिस किताब की दुनिया में ऐसी खिदमत हुई किसी और किताब की नहीं हुई। तिलका आयातुल किताब, इस किताब की दुनिया में जितनी खिदमत हुई ना उतनी किसी और किताब की नहीं हुई। इस किताब से अरबी ग्रामर वालों ने, अरबी के जो जितने ग्रामर, उसको नहव कहा जाता है, सर्फ कहा जाता है, तो अरबी ग्रामर वालों ने इस किताब से अपने ग्रामर के कवायद निकाले, सर्फियों ने, नहवियों ने, तजवीद और किरात करने वाले कारियों ने इस किताब से अपनी किरात के कवायद निकाले। इसके मानी की खिदमत की गई, इसके मतलब की खिदमत की गई, इसकी तफसीर की खिदमत की गई, इसको पढ़ा जाता है दुनिया में जितना इस किताब को पढ़ा जाता है किसी और किताब को नहीं पढ़ा जाता। दुनिया में जितनी खिदमत इस किताब की हुई किसी और किताब की नहीं हुई। इस किताब की खसूसियत, अल्लाह ने कहा ये किताब है हमारी, तिलका आयातुल किताबिल मुबीन, और ये किताब ऐसी है जो मुबीन है। क्या माना मुबीन, मुबीन के माना है हक को वाजह करने वाली। मुबीन के माना है, जैसे कि किसी का मुबीन भाई नाम होता है तो मुबीन के क्या माना, मुबीन के माना होता है हक को वाजह करने। ये किताब वो है जो हलाल बतलाती है, हराम बतलाती है, गलत बतलाती है, सच बतलाती है, क्या सच है क्या झूठ है वो वाजह कर देती है। शैतान का रास्ता वाजह कर दिया, अल्लाह का रास्ता वाजह कर दिया, जन्नत का रास्ता वाजह कर दिया, जहन्नम का रास्ता वाजह कर दिया, कामयाबी का रास्ता वाजह कर दिया, नाकामी का रास्ता वाजह कर दिया। इसलिए इस किताब को कहा जाता है मुबीन, के किताब हक को वाजह करने वाली है। तिलका आयातुल किताबिल मुबीन। हाँ, आगे फरमाया इन्ना अनज़लनाहु कुरआनन अरबिया, हमने इस किताब को अरबी जुबान में उतारा। अल्लाह क्या कह रहा है, लअल्लकुम ताकिलून, ताकि तुम बात को समझो। हमने इस किताब को अरबी जुबान में उतारा, कुरान की जुबान अरबी है, इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अरबी ज़ुबान से तीन वजह से मोहब्बत करो। क्या, अरबी ज़ुबान से तीन वजह से मोहब्बत करो। पहला फरमाया इसलिए कि अरबी मेरी ज़ुबान है, दूसरा फरमाया अरबी कुरान की ज़ुबान है, तीसरा फरमाया इसलिए कि अरबी जन्नतियों की ज़ुबान है। अब आप कहेंगे हमको तो अरबी आती नहीं, वहाँ अल्लाह अरबी सिखा देगा। अरबी जो है ना, जन्नतियों की ज़ुबान भी कौन सी होगी, वह बात आपस में किस तरह करेंगे, वह ना ये आपकी गुजराती चलेगी, ना हिंदी चलेगी, ना मेमड़ी चलेगी, ना फुलाना चलेगी, कोई चीज़ नहीं चलेगी। वहाँ कौन सी ज़ुबान, खाली अरबी। इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अरबी ज़ुबान से ये तीन वजह से मोहब्बत करो, मेरी ज़ुबान अरबी है, कुरान की ज़ुबान अरबी है, और किसकी ज़ुबान, जन्नतियों की ज़ुबान कौन सी होगी,
अरबी होगी। आज है ना एक इंटरनेशनल जुबान जो इस जमाने में इंग्लिश है, हर जगह बोली जाती है। आप कहीं भी जाओ तो आपको इंग्लिश आती है तो आपका काम निकल जाएगा। और दूसरे नंबर पर जो सबसे ज़्यादा ज़ुबान बोली जाती है वो अरबी है। आप दुनिया के बहुत सारे मुल्कों में ऐसे चले जाएंगे जहाँ आपको इंग्लिश दानी मिलेंगे लेकिन अरबी दा मिल जाएंगे, अरबी जानने वाले। तो आज का हमारा कल्चर ऐसा हो गया है कि हम अपने बच्चों को इंग्लिश तो सिखलाते हैं और सिखलानी चाहिए, इंटरनेशनल ज़ुबान है, जिस ज़ुबान का आज कल्चर है, जिस ज़ुबान का आज दुनिया में रिवाज है, इसको सीखने की कोई ममानात नहीं है, बल्कि सिखानी चाहिए, ज़रूर सीखनी चाहिए, ज़रूर सीखनी चाहिए। लेकिन इसके साथ साथ अरबी के साथ ऐसी तो ना इंसाफी ना हो कि हमको अरबी का एक जुमला नहीं आता हो, हमारे बच्चे अरबी बोलने को यानी कुछ इनको अता बता ही ना हो कि अरबी क्या है। थोड़ी बहुत आज के नौजवानों का एक ट्रेंड है कि वो इंग्लिश को अच्छा समझते हैं, ठीक है उनके अपना मिजाज है। लेकिन इसी पर एक शायर ने यूं कहा है, जब देखा ना कि नौजवानों में इंग्लिश का इतना ट्रेंड है, सुना है कि आज की जो सुना है कि तुम बोलते हो, सुना है कि वहाँ की ज़ुबान है अरब की, शायर क्या कहता है, सुना है कि वहाँ की ज़ुबान है अरब की, तुम तो इंग्लिश बोलते हो बड़े गज़ब की। तो इंग्लिश बोलते हो बड़े गज़ब की, तो ये नाइंसाफ़ी भी नहीं होनी चाहिए। ठीक है बच्चों को सिखलाना है, थोड़ा बहुत माँ बाप को चाहिए थोड़ी बहुत अरबी भी सिखलावे, थोड़ी बहुत अरबी का रिवाज भी पढ़े, ताकि बच्चों को ये भी पता चले कि भाई ये कुरान में ये बातें, हदीस में ये बातें। हाँ इसके साथ साथ एक बात, अब चूँकि वक्त भी बहुत कम हो गया, वह कम है, अपनी मादरी ज़ुबान भी सीखनी चाहिए, मादरी ज़ुबान, मादरी जो जिसको यानी अपनी खुद के। आजकल ऐसा होता है कि जो मेमण होते हैं ना, मेमण जैसे कि सारे मेमण भी बैठे हैं, मैं भी मेमण हूँ, तो आज अपने बच्चों को जो है वो मेमण ज़ुबान भी नहीं सिखला रहे। मुझे हमारे बुज़ुर्गों ने कहा कि तेरे बच्चे जो है मेमण बोलते हैं, मैंने कहा नहीं मैं नहीं बोलता उनके साथ, मेरे खुद को नहीं आती है बराबर बोलते, मेरे घरों के बड़े बोलते हैं। तो कहा कि तुम भी बोलो बच्चों को भी बुलवाओ, इसलिए कि दुनिया में तुम जहाँ भी कहीं भी सफ़र करके जाओगे ना तो वहाँ तुमको ज़्यादा से ज़्यादा मेमण मिलेंगे, और अगर तुम अपनी ज़ुबान में मेमणी ज़ुबान में बात करोगे तुम्हारे काम खुद ब खुद निकल जाएंगे। गुजराती मिलेंगे, वहाँ जाकर तुम गुजराती में बात करोगे ना, आज के हमारे नौजवान गुजराती भी नहीं जानते, गुजराती बोलते भी नहीं आते। मैंने कितनों को ऐसे देखा कि गुजराती ने हिंदी ने मिक्स कर डालते, कितने गुजराती की बातें वो उसमें हिंदी घुसा दिया, उसमें कभी मेमणी में घुसेड़ दी। तो गुजराती भी बोलते, बहुत दुनिया में गुजरात की पब्लिक भी पूरी दुनिया में है, तो वो गुजराती में आप बात करोगे। तो अपनी मादरी ज़ुबान भी सीखनी चाहिए, उस पर भी हमको ऐसा यानी अबूर होना चाहिए कि हम फ्लुएंट उसको बोल सके। जैसे आज हमारा बच्चा इंग्लिश सीखने को ऐसा समझता है कि इंग्लिश सीख ली सारा काम हो गया, नहीं, ये सारी मादरी ज़ुबान है। और कुरान की मादरी ज़ुबान जो है वो अरबी है, उसको भी सीखना चाहिए थोड़ा बहुत कुछ ना कुछ, तो अपने बच्चों को सिखाने की आदत डाल लें। थोड़ा कुछ हम बोले, थोड़ा बच्चे बोले अरबी में, तो कम से कम इस ज़ुबान से हमारी मुनासिबत रहे। याद रखना कुरान करीम को अल्लाह ताला ने अरबी में इसलिए उतारा है कि अरबी ज़ुबान कयामत तक ज़िंदा रहेगी, अरबी ज़ुबान। इंग्लिश का रिवाज आज चला है, 200-300 साल पहले आप देखोगे तो ऐसा कल्चर नहीं था इंग्लिश का। हो सकता है आगे चंद और सालों के बाद दुनिया में कोई और ज़ुबान आ जावे, लोग उसको कबूल कर ले। अरबी ज़ुबान जब से कुरान उतरा है अब कयामत तक रहेगी। उलमा ने लिखा है कि जिस ज़माने में कुरान उतरा उस ज़माने में एक मुल्क की ज़ुबान अरबी थी, आज 22 मुल्कों की ज़ुबान अरबी है। जिस ज़माने में कुरान उतरा ना उस ज़माने में एक मुल्क हिजाज की, जहाँ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए, उसी मुल्क की ज़ुबान सिर्फ अरबी थी, आज दुनिया के 22 मुल्कों की ज़ुबान अरबी है, दुनिया के 22 मुल्कों की ज़ुबान अरबी है। हाँ तो और इसके अलावा कुरान के अलावा जितनी दूसरी किताबें नाजिल हुई ना, आज नसारा को यहूद को ये नहीं पता कि हमारी किताब जिस ज़ुबान में नाजुल हुई वो ज़ुबान कौन सी थी, यहूद को नहीं पता। कोई और या कोई सुरियानी ज़ुबान कहता है, कोई इब्रानी कहता है, अलग अलग कहते हैं, वो ज़ुबान का आज वजूद ही नहीं है। जिस ज़ुबान में तौरात नाजिल हुई, जिस ज़ुबान में इंजील नाजिल हुई, वो ज़ुबान का दुनिया में रिवाज ही नहीं कि ज़ुबान कौन बोलता है, कैसी थी, कुछ खबर नहीं है। कुरान जिस ज़ुबान में नाजिल हुआ वो उस ज़माने में एक मुल्क की ज़ुबान, अल्लाह ने उस ज़ुबान को ऐसा ज़िंदा कर दिया, 22 मुल्कों में अरबी बोली जाती है।
और कयामत तक की जुबान जिंदा रहेगी। इसलिए अरबी को सीखना है थोड़ा बहुत, नहीं तो मुकम्मल नहीं, तो थोड़ा थोड़ा तो कुछ पता होना चाहिए कि अरबी के क्या है। हम अस्सलामु अलैकुम कहते हैं, बहुत सारी अरबी के अल्फाज ऐसे हैं जो हम खुद बोलते भी हैं, सलाम अलैकुम। हमको ये तो पता होना चाहिए सलाम अलैकुम के क्या माना, सोकर उठने की दुआ है, सोने के बाद की, सोने से पहले की दुआ है, खाने से पहले, ये जो हम अक्सर पढ़ते रहते हैं वो तो हमको पता होनी चाहिए कि वो क्या है, उसकी मीनिंग क्या है, उसका मतलब क्या है। इतनी मोटी मोटी तो अरबी मालूम होनी चाहिए। तो अल्लाह कह रहा है इन्ना अनज़लना हो कुरान अरबिया, हमने कुरान को अरबी ज़ुबान में उतारा, लअल्लकुम ताकिलून, ताकि तुम समझो, ताकि तुम क्या करो, तुम समझो। अकल ताकिलून, इसके माने ये अकल से है, समझ से काम लो। उलमा फरमाते हैं कि दीन का कोई काम भी अकल से ऊपर का नहीं है। जिसके अंदर अल्लाह ने अकल सही सालिम रखी है उसको, उसको दीन का कोई काम भी अकल से मावरा, अकल से दूर की चीज नजर नहीं आएगी। हाँ, बहुत सारे लोग कहते हैं कि दीन अकल के, दीन का अकल से कोई लेना देना नहीं है। नहीं, अल्लाह ने कहा लअल्लकुम ताकिलून, अकल चलाओ, देखो हमारी हमारी किताब पर गौर करो, हमारी कुदरत की निशानियों पर गौर करो। ऐसा नहीं है कि दीन ने अकल को कहीं दूसरे नंबर की चीज़ कर दिया है। नहीं भाई, हम तुमको यूँ कहते हैं कि तुम मुसलमान बने हो, ईमान वाले बने हो, तो खाली अनभक्ति से मत बनो, अकल भी चलाओ जरा, बसीरत के साथ बनो मुसलमान, ईमान वाले बसीरत के साथ बनो। इसीलिए कुरान करीम में जगह जगह इंसान को गौर करने का हुक्म दिया गया, आंखें खोलो अपनी, अलम तरा अलम तरो उनजुरु, देखो देखो गौर करो, तुमने देखा नहीं, तुम समझते नहीं हो। इसका क्या मतलब, क्या दीन अकल चलाने के खिलाफ है? नहीं, दीन यूँ कहता है कि अकल चलाओ अपने, उससे समझो अल्लाह की निशानी, कुरान में गौर करो, देखो किसी हक की किताब हमने उतारी है, जिस किताब के हमने चैलेंज कर दिया कोई ला कर दिखाओ ऐसी किताब, जो दीन तुम्हारे लिए दीन फितरत है। दुनिया का कोई दीन ऐसा नहीं है जो दीन फितरत हो, जिसको इंसान की फितरत कबूल करती है। हाँ, जिसकी अकल सही सालिम नहीं है, अकल ही टेढ़ी है, तो उसके लिए सारे रास्ते बंद है। तो अल्लाह ही कह रहा इन्ना अनज़लनाहु कुरआनन अरबियन, हमने कुरान अरबी ज़ुबान में उतारा, लअल्लकुम ताकिलून, अकल से काम लो, ताकि तुम समझो, अपनी अकल चलाओ। आगे फिर और कुछ बातें बतलाई गई हैं। तो जैसा कि मैंने पहले कहा कि हम इस सूरत को एक एक टुकड़ा टुकड़ा करके इंशाल्लाह समझेंगे, तो आज इसी पर बात को ख़त्म कर देते हैं। आगे की तफसीर इंशाल्लाह आइंदा मजलिस में बयान कर दूंगा। अल्लाह ताला अमल की तौफीक अता फरमाए। सुभानक अल्लाहुम्मा बिहम्दिक व तबारक इस्मुक व तआला जद्दुक व ला इलाहा गैरुक। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लम। ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله وصلى الله تعالى النبي الكريم آمين برحمتك يا رب।